ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਆ ਗਏ ਰਣਜੀਤ ਨੂੰ ਨੌਂ ਦਾਡੀ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਚਰਨਾ ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਵੀ ਪੈਰ ਕੰਬੀ ਜਾਣ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਲੱਤਾਂ ਭਾਰ ਨਾ ਚੱਲਣ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਬਣਿਆ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਗਿਆ ਹੀ ਆ ਤੇ ਉਸੇ ਵੇ 9 ਵਜ ਕੇ ਤੇ 5 ਮਿੰਟ ਤੇ ਸੇ ਤੇ ਆ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਧਰੋਂ ਧਮਾਕਾ ਸਿੱਧੀ ਵੱਜੀ ਆ ਆਣ ਕੇ ਮਜੈਲ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਉੱਠੀ ਕਾਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਬਾਅਦ ਚ ना सरकार ही तो सरकार वादे करके अपने दे गां जांदे होना ही मगर मगर तुरे फिरदे उन्हां दा फर्ज बनता भी शहीद के घर जाइए उन्होंने आ गल आखी पूरी करिए माण मैनू बड़ा वा पर साडा माण जिहड़ा देश ने नहीं रखिया साडे वल कोई वेखदा ही नहीं जिन्हां दे बच्चे उत्थे रोल डए आ किसानां दे सिरों लै के किसानां दे सिर च मुड़ के जुत्तियां मार रही सरकार उहदे किसानां ने ते बेचारियां ने पहलां करजाई होए उन्हां नूं तो होर मारन डए भी होर दब के मार दईए थले ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਨਾ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਗਾੜੀ ਜੈ ਜਵਾਨ ਜੈ ਕਿਸਾਨ ABP ਸਾਂਝਾ ਦਾ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਪਿੰਡ ਹਰਚੋਵਾਲ ਔਰ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਨਾਇਕ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਸੀ ਫੌਜ 'ਚ ਭਰਤੀ ਹੋਏ ਲੇਕਿਨ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਜੌਰੀ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਗਏ 2 ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਪਤਨੀ ਤੇ ਮਾਂ ਬਾਪ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਇਹ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਵਾਪਰਿਆ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਪਾਪਾ ਜੋ ਹਰ ਵਾਰ ਘਰ ਆਉਣ ਤੇ ਖਿਡੌਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰਤਣਗੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਆਖਿਰ ਕਿਉਂ ਮਾਂ ਦਾਦਾ ਦਾਦੀ ਪਾਪਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਉਂ ਹੰਝੂ ਕੇਰਦੇ ਨੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਪਾਪਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹੀਰੋ ਨੇ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੂਨ 2020 ਇਸ ਦਿਨ ਕੁਝ ਅਜਿਹਾ ਵਾਪਰਿਆ ਕਿ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪਹਾੜ ਟੁੱਟ ਪਿਆ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਪਿੰਡ ਹਰਚੋਵਾਲ ਤੋਂ 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਰਜੌਰੀ ਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਗੁਆਂਢੀ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਪਾਕ ਇਰਾਦਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪਿਤਾ ਦੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਪਿਤਾ ਦਾ ਪਿਆਰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾੜੀ ਨਜ਼ਰ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਰਜੌਰੀ 'ਚ ਹੋਏ ਸੀਜ਼ ਫਾਇਰ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਨਾਇਕ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਲਈ ਆਪਣਾ ਲਹੂ ਡੋਲਿਆ ਪਰ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਖੂਨ ਅੱਜ ਵੀ ਖੌਲ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਅਥਰੂ ਟਪਕਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦਿਨ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਦੱਸਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਨਾ ਸਵੇਰੇ ਇਸ ਵਕਤ 9 ਹੱਡੀ ਪਕਾਉਣ ਡਈ ਰੋਟੀਆਂ ਵੀ ਡੈਡੀ ਨੇ ਜਾਣਾ ਪੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਮੈਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲਾ ਦਾਂ ਅਤੇ 7 ਵਜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵਾ ਏ ਇਹਨੇ ਰੋਟੀਆਂ ਰੱਟੀਆਂ ਪਕਾ ਲਈਆਂ 7:30 ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋਣਾ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਚਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਦੇਵਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਣ ਕੇ ਪੱਠੇ ਲੈ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਪੱਠੇ ਲੈਣ ਹਜੇ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣ ਹੀ ਡਿਆਂ ਤੁਰਿਆ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਉਹ ਖਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮੀ ਅਤੇ ਉਹ ਪੈਨਸ਼ਨ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਜੂਨਟ ਵਾਲਿਆਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਗੁਰਚਰਨੇ 'ਤੇ ਗੋਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਵੀ ਦੱਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈ ਦੱਸਿਆ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਆਹ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਯੱਕਦਮ ਹੀ ਉੱਥੇ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਦਾਂ ਕੋਈ ਅੱਖ ਵੀ ਇੱਕ ਉੱਗੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਉਹਦੀ ਅੱਖ ਮੀ ਟੰਡਾ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਡੈਡੀ ਅੰਕਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਇਹਨੂੰ ਆਂਟੀ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਆਂਟੀ ਅੰਕਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਈ ਵੀ ਬੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਨਾਂ ਦੱਸੀਏ ਬੁੜੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਘਬਰਾ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਹਾਲੇ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਘਰ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਣ ਡੇ ਵੀ ਹਵੇਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਹਵੇਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਂਦੀ ਲੈ ਪ੍ਰੇਮ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾ ਅੰਕਲ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਅੰਕਲ ਪਰਾਂ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਿਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਪੈਰਾਂ ਹੇਠਾਂ ਮਿੱਟੀ ਨਿਕਲ ਗਈ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਪਰਾਂ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਿਓ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਗੁਰਚਰਨੇ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਆ ਅਤੇ ਫਿਕਰ ਨਾ ਅੰਕਲ ਕਰਿਓ ਅਤੇ ਉੱਦਾਂ ਉਹ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਜਵਾਬ ਵੀ ਠੀਕ ਵਾ ਉੱਦਾਂ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਜਵਾਬ ਵੈਸੇ ਹਾਂਜੀ ਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਰੋਟੀਆਂ ਰਾਟੀਆਂ ਤਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮੈਂ ਭਾਈ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਲੱਗ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਅਤੇ 9 ਵਜੇ ਆਡੀ ਰੋਣ ਡਿਆ ਵੀ ਘਰ ਦੀ ਵੀ ਰੋਣ ਡਿਆ ਵੀ ਹਾਇਆ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀ ਪੈਰ ਕੰਬੀ ਜਾਣ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਲੱਤਾਂ ਭਾਰ ਨਾ ਚੱਲਣ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਬਣਿਆ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵਾ ਵੀ ਫੋਨ 'ਤੇ ਅਲਰਟ ਰਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ SM ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫੋਨ ਕਰਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ 'ਤੇ ਅਲਰਟ ਰਹੋ
उदंगर चरण ठीक वा हैगा एमरजेंसी दे विच वा ते फोन चुक लियो जदों अहीं करांगे। वो जदों कीता मैं आख्या इहनां मैं भज के पट्ठे लैवां, गर्मियां बड़ियां जून च हुंदियां, मैं मुड़ के धुप चढ़ जाणी ते मैं पट्ठे लैवां ते फोन इक मैं लै जांदा ते इक तुसीं रखिओ ते न्याणे दे ख्याल च ना रहिओ, फोन कोल रखिओ। अजे हवेली जा के मैं रेहड़ा इस उत्तर करन डिया वा भी लै के चलां, उस वेले मैनू ही फोन आ गया एसएम दा, सीओ दा, सीओ नूं फोन आ गया, रणजीत नूं, नौ बाडी नूं भी गुरचरणा ते इदां हो गया। मैं हवेली भज्जा आउण डिया भी जाके दसदा भी आह गल हो गई, रोंदा आउण डिया ते दिन पहलां इत्थे फोन इहनां दे भी आ गया। लाइन ऑफ कंट्रोल ते मंजा कोट सेक्टर च पाकिस्तान वालों रात दे हनेरे च कायराना हरकत अंजाम दित्ती गई, सीज फायर दा उल्लंघन कीता, भारी गोलीबारी हुई अते दुश्मनां नाल लोहा लैंदे नायक गुरचरण सिंह शहादत दा जाम पी गए। उत्थे रजौरी दे विच ते चलदा ना आमो सामणी फायर चलदी है ना पाकिस्तान दे नाल, उन्हां ने पहला मिजाइल मारी है कुत्ते वजी एसआरटी दे, दूजी मिजाइल मारी उन्हां ने थले वजी पोस्ट दे थले करके, मुड़ के वह दूजा मुंडा आंदा भी मैं फोन ते गल करां, फायर बड़ा आउण डिया, वह गल करन डिया ते वह आंदा तूं गल कर ते मैं आंदा पानी भर लिया है, वह आंदा नहीं तूं गल कर ते मैं पानी भर के लिया। तुहाडा बेटा किद्दां? हाँ जी, आंदा नहीं मैं तूं सीनियर वा तूं फोन ते गल कर मैं पानी भर के लिया। अवतारा मुंडा सीगा संगरूर दा, वह हले पानी भरन गया वा, पानी हले भरे भरी नहीं बोतल, उन्हें लग गए इदा बोतल पैप लगता लगा ही भर के रख लेने बोतल, पीना पैना पैंता रूड़ी तिरा, वो हले पानी भरया अद्धा कि अद्धा रह गया उत्थे, इधरों धमाका सीधी बजी आ आण के मजैल, वोल्ट प्रूफ शीशा लगा ही बच्चे, कोई ये नहीं भी बाहर ही हो जा भी वो नगेली है मेरे बच्चे की, पोस्ट के पोस्ट के शीशा वोल्ट प्रूफ लगा ही रफल का, दूजा एच एम जी का वगैरह फायर जरा कोई नहीं लगता चल जाता है भी चलता ही, शीशा बोल्ट प्रूफ ही गोली हो के सह मुड़ जाती, उन्हें मारी वड्डी मजैल, मजैल मारी जो मजैल वजी वो सारा शीशा शीशा वज के आ चीज़ से बची है इतने, वो तो डिग पै पिछे ना ही धुआं हो गया अंदर बच्चे उ दसदा तो उ मुंडा अं कड़े उत्थे ही समय से कला ही शहीद हो गुरचरण। हाँ जी कला ही, ये दो मुंडे ही ना ड्यूटी से जरा पानी भरन डे, वो तो बोस हो गया अद्धा घंटा बोस रहा, वो पीए की बनया जो धुआं धुआं हो गया पोर्ट के जो दूजे मुंडे आए उन्होंने वेख्या वाख्यान के कहता भी चरना जा के ना वेख्या भी बिल्कुल ही डेड हो गया, उस वे लगी एडे जोर ना भी आ चीज़ सारी फल पिछे निकल गई। गुरचरण सिंह दे ओ आखरी बोल अजे भी परिवार दे कन्नां च गूंजदे ने, ड्यूटी ते जाण तो पहला फोन कीता सी पर किसे नूं की पता सी कि अज तो बाद गुरचरण सिंह कदे फोन नहीं करनगे। लास्ट उदण जिदण हुंदा वा उदण ही सामन 9 बजे गल होण डई। किन्ना चिर गल होई? गल बाबा अद्धा अद्धा पौणा घंटा करदा रहा गल, मुड़ के ड्यूटी ते जाणा है, पहला अपनी मम्मी नाल गल कीती, मैं ते हवेली डंगर डुंगर बन्नण गया है, ये 9 बजे दी गल वा, 8:30 बजे शुरू होया, 9 बजे तो उन्हें ड्यूटी पर खिलाना है। तो होया मतलब कि उन्हें क्या की तुम लास्ट की गल हुई थी आपस? लास्ट उन्हें कोई नहीं कहा, वीडियो वेखन डिया न्याणे दियां विच पा पा के फोन दे विच, अपनी घर दी नूं आखण डिया भी मुंडा ढिला जिहा ते नहीं कि तेज़ वा किदां दा वा, आंदी नहीं बड़ा चुस्त वा, आंदा भी ढिला ते नहीं गा भी जिदा भी न्याणे ढिले होंदे आ, आंदी नहीं चुस्त वा, ये गल इदा कर रहे आ सारी न्याणे वल वेखन डिया वा, मुड़ के आंदा मैं ड्यूटी ते जाना हुण ते मैं ना किसे नूं 5 मिंट लेट होण दिंदा ते ना मैं लेट हुंदा, मैं ड्यूटी दा पक्का पाबंदा भी 2 मिंट पहलां पहुंचणा वा, लेट नहीं पहुंचणा, ते आंदी कोई नहीं 5 मिंट लेट चल जी, हुण गल करन डिया, हुण गल कर लै, और नहीं मैं हुण ड्यूटी ते चलिया, ड्यूटी ते गया ही आ ते उसे वेले 9 वज के ते 5 मिंट ते 6 ते आ कम हो गया। 17 साल दी उम्र सी जदों फौज भर्ती होने लई जी जान नाल मेहनत शुरू कीती, 18 दे हुंदिया ही फौज भर्ती हो गए, 11 साल सरहदी राखी कीती, परिवार नूं चंगी जिंदगी देण दा भरोसा दे फौज गए सन गुरचरण सिंह, पूरी कोशिश कीती पर देश लई खादी सौं अगे सब झूठा लग्गिया, सरहदां दे राखी ने उस वादे अगे सब भुला दिता। फ्री हो गए जिम्मेवारी तो मैं देखो मुंडे नूं आ दिंदा सी गुरचरण, हुण मैं फ्री हो गया जे हुण अपने सिर ते अपना भार चुक लग पे, आंदा डैडी फिकर ना कर तूं, डैडी तूं खुश हो के रहा कर,
हूँ तेरे हाथों चो गोहा कढ़ दिता अं हूँ तू एक मज रख न्याणे वास्ते दुध वास्ते आराम ना अपने जिंदगी सुख दी जी पर मेरे कर्मा च कितों जिंदगी सुख दी मैनू तो दूनी पै गई फिर सारी पैगी हूँ छोटे छोटे बच्चे आ कदों व्डे हो गए कदों देने पर वो तो नहीं ना आना वह देना नहीं वह नहीं देना असी आम तौर पर देखा भी हर इंसान के कोई ना कोई सुपने होंगे इस तरह नायक गुरचरण सिंह ने भी कई सुपने वेखे सी खास करके अपने छोटे छोटे बच्चों वास्ते वो जदों भी घर गल करते तो गल यह होंगी सी कि बच्चों अफसर बना लेकिन वो नहीं देख पाए अज बच्चे कल्ले रह गए हैं और परिवार की सारी जिम्मेवारी उन्होंने पिता के उत्ते है परेशानियां बहुत ज़्यादा ने और रस्ता अगे नज़र नहीं आ रहा मां दी गोद च पापा दी फोटो ले बैठे इस मासूम नू कोई अंदाजा नहीं कि उसके पिता ने देश लई किन्नी वड्डी कुर्बानी दित्ती है महज एक साल दा सी ए बच्चा जदों पिता इस दे हिस्से शहादत दी विरासत छड़ गए किन्ने ही सुफने सन किन्निया ही सदरां सन गुरबचन सिंह दे दिल दे विच अपने बच्चियां दे लई पर ए सब रीझां अधूरियां रह गईयां ने अपने बेटे नू डीसी बनाउणा उहदी मां ने भी सोचिया है बेटे डी सी बना बेटी ने भी जी इतने तक नौकरी मिली बेटी ने भी दवानी है उन्होंने सुफने बहुत ही लंबे है पर पूरे नहीं रब ने कर दिते जो साड़ी जिंदगी रही तो करावे हूँ तो दिनों दिन ठा जा रहे हैं सब सुफने एक झटके च टुट गए जो इन्होंने बजुर्ग अखा च नित चुकते ने रोज हंजू वहते ने कई दहाके मेहनत कर गुरबचन सिंह नू काबिल बनाया सी के परिवार दे सुफनियां नू खंब लगणगे पर होणी नू कुछ होर मंजूर सी माण भी बहुत है पर टीस ते दर्द इन्ना कि सह नहीं हुंदा फ्री हो गए जिम्मेवारी तो मैं देखो मुंडे नू आ दंदा सी गुरचरण हुण मैं फ्री हो गया जे हुण अपने सिर ते अपना भार चुक ला पे आंदा डैडी फिकर ना कर तूं डैडी तूं खुश हो के रहा कर हूँ तेरे हाथों चो गोहा कढ़ दिता अं हूँ तू एक मज रख न्याणे वास्ते दुध वास्ते आराम ना अपने जिंदगी सुख दी जी पर मेरे कर्मा च कितों जिंदगी सुख दी मैनू तो दूनी पै गई फिर सारी फैमिली की जिम्मेवारी तो पैगी सारी पैगी सारी पैगी हूँ छोटे छोटे बच्चे आ कदों व्डे हो गए कदों देने पर वो तो नहीं ना आना वह देना नहीं वह नहीं देना मुड़के नींद नहीं आती बाद मुश्किल हो गया बहुत ज्यादा बहुत मुश्किल ओदे सिर ते भज्जे फिरीदा हीगा भी चलो हड्डा हैगा मगर हड्डा हैगा ते चाह ना ही भज्जे फिरीदा ही भी उड्डे उड्डदे ही फिरीदा ही ते हुण ओदे अद्धे रह गए इस मासूम दे सिर तो प्यो दा साया उठ गया इन्हां दे भविख बारे जदों सलविंदर सिंह सोचदे ने तां अखां अगे हनेरा छा जांदा है रूह कंबदी है दिल दुखदा है अखां पर आउंदियां ने पर दृढ़ ने कि अपने पुत दे पुत नूं अफसर बना गुरबचन सिंह दा सुफना पूरा करनगे दो ढाई सौ मुंडा भजाया उन्हें स्टेडियम से पूरे जी सारे फौजियों के मुंडे रिलेशन वाले ढाई सौ भजाया तो एक मुंडा ये गाड़ी मैं गुरचरण इनू भी कट दे इन्हें उन्होंने भी कटता उन्होंने भी कटता तो बच्चों अद्धे एक मुंडे तो ग्राउंड के वड़ गए कि एक चक्कर ला गए दो चक्कर ला गए इन्हें उन्होंने भी कट के तो सब तो एक्सीडेंट है दौड़ के पहली भर्ती है पहली भर्ती हाँ जी सतारह साल तो दो महीने का जो भर्ती अठारहवें पैर ही आते अठारह तो अठारह का हों भर्ती
तो आते भी 17वें 18वें पैर होना चाहिए रिलेशन वाले का मुंडा भर्ती होगा। तो इन तो दाड़ी भी नहीं आई हले तो अच्छा कूड़ा जहा बिल्कुल ही गुरदासपुर के छोटे जे पिंड हरचोवाल का यह परिवार अपने आप दे विच एक इंस्पिरेशन है। नायक गुरचरण सिंह जो देश वास्ते शहीद होए उन्होंने पिता लंबी फौज दे विच नौकरी करके आए, उन्होंने भैन पंजाब पुलिस च है, उन्होंने पत्नी पंजाब पुलिस च है। सो जे कहा जाए ये पूरा परिवार देश वास्ते फर्ज निभा रहा है, चाहे पुलिस होए चाहे भारतीय सेना। उमर दी दहलीज ते सलविंदर सिंह सुकून दी जिंदगी जीना चाहते सन, तिया ते पुत नू काबिल बनाया, देश दी सेवा चलाया, पर मुल्क तो अपने जवान पुत नू कुर्बान करन वाले सलविंदर सिंह नू हुण किसे पल चैन नहीं पैंदा। दो दहाके देश दी राखी लई लाजद कर परते तां पुत च वतन प्रस्ती दी चाह देखी, घरेलू मुश्किलां ने अडिका बनन दी कोशिश कीती, पर देश सेवा दी राज सलविंदर सिंह ने कोई औकड़ ना आउण दित्ती। शौक सर उन्होंने जो पढ़ता है ना दवी च तो उदों तो ही वह जान डै पाया अपने ग्राउंड च, ग्राउंड जान डै पाया। तो मैं मझा पाँच चार मैं रखिया ही तो मैं यो घरदू आखना भी ग्राउंड मुंडा जाता वा तो दौड़ता भी आ कि नहीं दौड़ता, मैनू नहीं पता। 4 बजे इन्हें पट्ठे कतरा के मेरे ना दौड़ जाना उधर ग्राउंड। मम्मी वो ने दे देने इन्हें जूस वास्ते 20 रुपये भी जा जूस पी ली नाले नाले दौड़ ला गया। इन्हें दौड़ के आए ना मैं जो फिर वेखना मैंने गुस्सा चढ़ना भी ये चल रोज़ चल जाता रोज़ चल जाता कि इंता करता की है उत्थे। मैं एक दिन हार के आख्या भी चल तेरे नाल मैं भी चलदा, चल नहीं तो मैं तेरे मगर आना। मैं गया ग्राउंड दे विच ते मुड़को मुड़की होया तो दौड़ लाउण डिया मुंडियां दे नाल। मैं हाँ हले तेरिया 10 नहीं हुई दसवीं तू पढ़ डिया हले तो तू इन्ना चिर दौड़ ला करनी जीवता दसवीं की आनी है भर्ती के 12वीं की आनी है। तो आंदा नहीं डैडी मैनू मैं 10 करके 10 की आ 10वीं की भर्ती आँगी, जो 10 हो गई तो मैं पक्का हो मेरा शरीर तो मैं भर्ती होना पहला तो भर्ती भी होना। मैं पहली दौड़ चो ये नहीं भी जे डैडी तो मैं ला के भाएं मेरे छित्र मारियों उस वे जो मैं ग्राउंड चो फेल हो जाऊँगा दौड़ से। मैनू बड़ा दिल दे तसली आई भी जे मुंडा इदा कहता तो चलो जा तू भरा। मैं इनू घर दिनों आख्या मैं तू इन होर 20 रुपये दया कर, 2 गिलास जूस दे पिया कर। चलो बच्चे का दिल वध्या उहदा मुड़ के 10वीं जदों दी पास हो गई तो 11वीं च हो गया तो उधरों भर्ती आ गई सेंटर दी भी आ गई तो इत्थे भी भर्ती आई अमृतसर भी तो रिलेशन दी ही उत्थे भी रिलेशन इत्थे भी चल जांदा सी। मैनू आंदा डैडी तू मैनू ना रिलेशन लिया के दे उत्थों दे सेंटर चों जाके। मैं सेंटर चल गया दूजे दिन ही घरदिया ने सलाह करके भी जावा फिर मैं लैवा जे तो दिल मनता जाने भी मैं फौज होना ही होना, मैं देश की सेवा करनी है तो तू ही डैडी करके आया तो मैं क्यों चलिया। फौज में अपनी प्रतिभा दिखाने तो पहला गुरचरण सिंह नू अपने पिता नू भी भरोसा दवाना पिया कि जो राह चुनना चाहते ने उस लई काबिल ने। 250 मुंडा भजाया उन्हें स्टेडियम च पूरे जे सारे फौजियों के मुंडे रिलेशन वाले 250 भजाया तो एक मुंडा ये गाड़ी मैं गुरचरण इनू भी कट दे इन्हें उन्होंने भी कटता उन्होंने भी कटता तो अद्धे एक मुंडे तो ग्राउंड के वड़ गए कि एक चक्कर ला गए दो चक्कर ला गए इन्हें उन्होंने भी कट के तो सब तो एक्सीलेंट है दौड़ के पहली भर्ती हाँ जी 17 साल तो 2 महीने का उदो जो भर्ती 18वें पैर ही आते 18 उदा 18 का होंगे भर्ती तो आते भी 17वें 18वें पैर होना चाहिए रिलेशन वाले का मुंडा भर्ती होगा। तो इन तो दाड़ी भी नहीं आई हले तो अच्छा कूड़ा जहा बिल्कुल ही तो चलो दौड़ हो गई यदि मुड़ के लै गए उधर बीमा वाल। बीमा वाल गया जो बीम क्ढन डे जो तह क्ढी दे बहन क्ढन डे तो कोई तो डिग पै 7 करके तो कोई डिग पै 8 करके ठा
ये कढ़ी जाए बीम कढ़ी जाए सोलह कढ़ते इन्हें हटिया नहीं आंदा साहब भी होर कढ़ने आंदा साहब जिन्हें मर्जी कढ़ाओ भी कढ़े इन्हें भी कढ़े आंदा डाउन हो जाना एक फिर भी उत्ते लमकिया आंदा डाउन हो गया तो जो मुड़ के गए खड्डा खुड्डा टप्पण वास्ते तो राज मैं मिलया जाके तो मैं लौंग जंप जिहड़ा हुंदा जी लौंग जंप तो मुड़ के दौड़ भी होनी इदा ही दौड़ते हो गई लौंग जंप जो गए तो मैनू आंदा डैडी वेख्या वे तू तो मैनू गला कढ़दा हुंदा सी भी दौड़ना नहीं वेख्या वे तेरे पुत ने करके दिखाती कि नहीं 250 मुंडा भज्जिया फस्ट आया कि नहीं तो मैं थापी दी मैं सावा जे तेरे चलो खड्डा भी 2 फुट गांह ही साल मारी उत्तों 9 फुट तो वो भी हो गया पास मुड़ के दूजे एक दिन टैस्ट रहा दिता भी मैडिकल मैडिकल रहा था मैडिकल चो भी पास हो गया मुड़ के पंजा दिन बाद उन्होंने फिर रहा था दूजा रिटन टैस्ट चो भी निकल गया मुड़ के सेंटर चल गए अपने ट्रेनिंग शुरू हो गई मैं फिर पंजाब आ गया इतने सन च हो प्रति ये 9 के 5वें महीने की 13 तरीक शहीद गुरचरण सिंह के पिता भी फौज च रहे 19 साल देश की राखी लई वक्-वक् सरहदां ते कट्टे फिर अपने बेटे नूं भारतीय फौज ते धी नूं पंजाब पुलिस च भर्ती करवाया नहीं मेरे वल वेख के भी सौंक पिया उन्हूं पता भी डैडी नौकरी करदा वर्दी सोहणी पाउंदा वा अपने तैयारी करदा वा जदों मैं दिल्ली खड़े सी बच्चे नाल उदों एडे सी एडा गुरचरण नहीं एडी क वड्डी गुड्डी ते एडी क छोटी छोटी का 2 सालों का फर्क हो गुरचरण नालों तो वड्डी का साल का ही दिल्ली खड़े दिल्ली उत्थे रहा इन्हूं पता रहा भी अपने मोहर लैन ही एडी जूंट नहीं मैनू ही शौक हैगा भी बच्चे मैं इत्थे कराने मैं बाहरले मुल्क दे बच्चा ना तो बच्चा बाहर मुल्क लाउणा वा ना बेटी कलाउणी तो ना बेटा कलाउणा मैं इत्थे जिहड़े सर्विस इत्थे मिलू इंडिया दे विच मैं उत्थे बच्चियां नूं कराउणी अपने देश की सेवा करनी आ असीं बाहर जाके नहीं बिल्कुल सानूं मंजूर असीं पसंद नहीं करते बिल्कुल ये गल मेरे गल यो मन च भी दुनिया ना बहुत धोखा हुंदा कोई तो कुड़ी एलिश करके पैसे लवा के तो चल जांदियां आ मुंडे पिछे जे इत्थे हुण 2-3 मुंडे फाह लै के मर गए उन्हां कुड़ियां ने जवाब देता भी असीं फोन ही करन हट गए जाके इदां ही पहलां सुणिया सी असीं भई कहिंदे भी पहलां गल घट ही हुण ज़्यादा चल पिया गा वा तो पर साड़ी पसंद ही है नहीं भी बाहर अं जाना अं इतें रहना बस मैंने रोके आखना तुम भौजिया तू इन्ने पैसे दिते किन्ने पैसे दिते तेरे दोवें पत्ते बच्चे भर्ती हो गए मैं पैसा एक दिता महाराजा देने वाला उन्हें दिता मैनू नहीं तो लोग तो गप्पा मार दिया मैं इन्ने पैसे दे कराते तुम भी दे लो तो करा लो मैं नहीं मेरे महाराज ने गुरु तेग बहादुर ने किए बच्चे भर्ती मैं 1 रुपया भी नहीं दिता मेरा यह भी किराया भाड़ा जरूर लगा उधर का लगा वो 20-25 हज़ार रुपया बिहार का खर्चा खुर्चा जो आने जान दो 3 बार गया मैं उ बाकी मैं ना मैं गुड़िया का कोई पैसा दिता वह भी गुड़िया भी पहली दौड़ ची हुई ये एक तो दुनिया ही लैके बह गई मैनू ये किदा बच्चे भर्ती हो गए इन्हें किदा कर ली ये नौकरी करके आ पर यह नहीं ना पता भी इन्हें पाले किदा तो किदा बच्चों मेहनत करके नह नव की किरत करके पहला उत्थे फौज 19 साल 1.5 साल की मुड़ के आ मझा रख के मझा का गोहा सुटता रहा तो बच्चे भर्ती कराए तो खाना ना मिले सू इस परिवार ले देश तो वध कुछ भी नहीं वतन लई अपना पसीना वहाया बेटे ने कुर्बानी दे दित्ती पर परिवार दे इस बलिदान दे बदले जो मिले है वो निराश करन वाला है हौसला हुण महाराज दिंदा कोई तो देण वाला रहा नहीं ना सरकार ही ते सरकार वादे करके अपने दे गां जांदे हुण आई मगर मगर तुरे फिरदे उन्हां दा फर्ज बनदा भी उह शहीदे घर जाइए उन्हां ने आ गल आखी है उहदी पूरी करिए सरकार ने तुहाडे नाल की वादे कीते सी ते कोई पूरा होया कि नहीं दसो नहीं वादे सारे होई कोई पूरा नहीं होया 50 लाख का जदों इन्हें अपने MLA साहब ने आख्या तां 50 लाख देवांगे गेट बनूगा चलो गेट बन दिया ते 50 लाख रुपया तुहानूं दवावांगे तुसीं दिल नहीं छड्डना बच्चों की जिंदगी बना देंगे बच्चे अपने पढ़नगे लिखणगे सब कुछ करनगे हाँ जी हुण साल हो गया हले तक नहीं
जय जवान जय किसान एबीपी सांझा दे सफर दे विच असी पूरे पंजाब दे विच घूमे और कई ऐसे परिवारों मिले जिन्ह के बच्चों ने देश लई शहादत देती जान वार दिती। लेकिन कई ऐसे परिवार भी मिले जो सरकारां तो निराश ने, वादे नहीं पूरे होए। इस तरह नायक गुरचरण सिंह 2020 शहीद होए, लेकिन सरकार ने परिवार को निराश किया और हालात इतने ने कि बिजली का कनैक्शन लैने भी दर दर घूमते रहे। तिरंगे च लिपट के घर परते सन शहीद गुरचरण सिंह। बुजुर्ग पिता के मोढ़िया नूं पुत दी अर्थी ने चुका दिता। कोई अजिहा दिन नहीं जाता जदों हंझू पलकों का दायरा ना तोड़न। जिस दिन गुरचरण सिंह नूं आखिरी विदाई देनी सी, हर कोई हमदर्द बनिया, मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़िया। सरकार ने ता उम्र साथी बनन दा वादा कीता, पर हकीकत यह है कि शहीद नूं पेट कीते फुल सुकण तो पहला ही सरकारां बेमुख हो गईयां अते परिवार मजबूर है दर दर पटकण नूं। हौसला हुण महाराज दिंदा, कोई तो देण वाला रहा नहीं ना सरकार ही। तो सरकार वादे करके अपने दे गां जांदे होना ही, मगर मगर तुरे फिरदे। उन्हां दा फर्ज बनता भी शहीद दे घर जाइए, उन्होंने आह गल आखी है उहदी पूरी करिए। सरकार ने तुहाडे नाल की वादे कीते सी ते कोई पूरा होया कि नहीं दसो मैनूं? नहीं, वादे सारे इहो ही, कोई पूरा नहीं होया। 50 लाख का जदों इन्हें अपने MLA साहब ने आख्या तां 50 लाख देवांगे, गेट बनूगा, चलो गेट बन दिया, तो 50 लाख रुपया तुहानूं दवावांगे, तुसीं दिल नहीं छड्डणा, बच्चों की जिंदगी बना देंगे, बच्चे अपने पढ़नगे लिखणगे सब कुछ करनगे। हाँ जी, हुण साल हो गया, हले तक नहीं मुड़ के गए हैं चंडीगढ़ मिलने नूं अपने CM साहब नूं। उन्होंने मिलने नहीं दिता, किसी ने करोना वा उत्थे दे जो एप्लीकेशन लिख के, एप्लीकेशन दे कोई उहदा जवाब नहीं, कोई कख नहीं। कादी एप्लीकेशन दे? एप्लीकेशन इहो भी लोगों को 50-50 लाख मिलिया, सानूं क्यों नहीं मिलिया? इहो जाना है दसण, जिथे जाइदा वा उत्थे आ जांदे आ भी करोना वा करोना वा। जे करोना वा तो उन्हों पाकिस्तान के अपने मुंडे उन्होंने वापस करो उतों, करोना वा उन्हों को गोलियां चलाई जाते उ। तुहानू दफ्तर च करोना बड़ी है अफसरों, तो वो जो मावां के पुत जे कल कल मावां के पुत एक एक पुत वा, वह भी उत्थे बैठा वा गोलियां के मूँह गाड़ी। उन्होंने की देन डे तो जिन्हें शहीद हो गए, उन्होंने पता ताडा भी बेटा एक एक हो, पता लगे उत्थे। तुम तो कुर्सियां बह के ड्यूटियां कर रहे, बच्चे ताडे ऐस लैन डे आ, तो साढ़े वाल कोई वेखदा ही नहीं जिन्हां के बच्चे उत्थे रोल डे आ। शहीद के परिवार के नाल कीते वादे वफा नहीं होंदे। 10 जून सन 2020 14 पंजाब रेजिमेंट का घर का इकला चिराग नायक गुरचरण सिंह अपना बलिदान दे गया। अंतिम संस्कार से बड़े बड़े वायदे किए गए, लेकिन दुख होंदा है कि समाज सरकार प्रशासन अंतिम संस्कार के मौके पर अपने भोग के मौके पर आते हैं, उस तो बाद परिवार कला रह जाता है। जे परिवार कला रह गया, सब तो बड़ा दुख इस परिवार लिए अज यह है। मैं थोड़े माध्यम राय दसना चाहता हाँ कि 10 जून में गुरचरण शहादत का जाम पीता है। सरकार की घोषणा एक्स ग्रेशिया ग्रांट की जी है वह 12 लाख की है, मात्र 5 लाख उस परिवार को मिलता है। सिर्फ 5 दिन के बाद गलवान घाटी साड़ी सैनिकों की मुठभेड़ चीनी सैनिकों होंगी है, साढ़े जवान उस शहीद हो जाते हैं। उस वे सरकार की पॉलिसी चेंज होती है, चेंज हो जाती है, 12 लाख एक्स ग्रेशिया जी है वह 50 लाख तक पहुँच जाती है। साढ़े देश का मान नाओ। लेकिन मैं सरकार अगर अपील करना कि शहादतों कैटागरी ना वंडिया जाए। गुरचरण को 50 लाख छड के वो परिवार को 1 करोड़ रुपया भी दे दोगे, परिवार का दुख घट नहीं हो सकता। लेकिन अच्छ कितने कितने परिवार के मन से टीस है कि गलवान घाटी से जो हमला हो, उस तो 5 दिन पहला उन्होंने बेटा शहीद होया, सानू सरकार वालों एक्स ग्रेशिया ग्रांट जी 12 लाख 900 हुई, वो 5 लाख मिल गया, और मात्र 5 दिन के बाद ही सरकार वालों घोषणा की जाती है कि जिहड़े गलवान घाटी सैनिक शहीद होना है उन्होंने 50 लाख दिता जाएगा। कितने कितने परिवार की भावना ठेस पहुँचती है कि क्या अज सरकार जी शहादत को भी कैटेगरी वंड रही है। उस एपीसोड उस घटनाक्रम के सरकार ने कहा कि अगर गलवान घाटी का कोई नैक्सट ऑफ किन है उन्होंने शहीदा, चाहे वो पत्नी, चाहे वह भरा है, चाहे भैन है, खासकर भैन उत्ते भरा, जो मैरिड भी ना उन्होंने शादी भी हुई है, तो भी सरकार उन्होंने नौकरी दी जाएगी, सरकार नौकरी देगी। लेकिन जेडे आम दूसरे शहीद परिवार ने
वह कहते नहीं जी अगर नैक्सट ऑफ किन एक शहीद का भरा जो मैरिड है उस नौकरी नहीं दी जा सकती। लेकिन इस परिवार जो होया भैन जॉब करती है उसकी पत्नी भी पुलिस की जॉब करती है पिता फौज नौकरी करके आ गया क्या इन हालातों में पुत्र का नैक्सट ऑफ किन पिता बनेगा जो 17 साल का बुजुर्ग हैगा क्या वो माँ बनेगी। सरकारों को चाहिए कि अगर जॉब तो नहीं दे सकते लेकिन जी 4 दिन पहले घोषणा की कम से कम वो जो केस है पहली जनवरी तो लै लो या अप्रैल फाइनेंशियल ईयर तो लै लो उस कैटेगरी जोड़े सैनिक शहीद हुए हैं उन्होंने 50 लाख की कैटेगरी शामिल किया जाए वो कितने कितने टीस है परिवारों की। अद्धा साल लंघ गया एक छोटी जिही मंग पूरी करवाने लई प्रशासनिक अफसर के दफ्तर के गेड़े कड़ कड़ नित दिन खुआर हुंदा है परिवार पर बात पूछण वाला कोई नहीं है। रफल दे उहदे मुंडे दे नां ते वैपन ही हाँ जी उहदे नां ते भी वह भी आख्या भी साडे नां करा दो भी लाइसेंस बना दो उहदा वह भी आंदे डीसी साहब भी फाइल दा लगना वा 20,000 रुपया मैं साहब तो ही डीसी साहब जे जिले दे ते साहब तो ही फीस ते माफ कर दो इहदी साडे नाल सरकार ने बड़े वादे किए तो साडे इहो 2-3 काम कर दो चल हो जूगा यह मुड़ के वह भी रैड क्रॉस भेजता दफ्तरे रैड क्रॉस वाले ने आख्या भी चलो लिया तो चिट्ठी चिट्ठी कोई मैं चिट्ठी तो कोई लिया नौ मेरी भी नाल गई मैं भी गया हाँ चिट्ठी तो नहीं कोई लिया मैं लियाव जाके जावा पुछा जाके कहता नहीं चल मैं फोन पर गल करदा उन्हें फोन पर गल की तो उत्ते डीसी साहब ने कहता चल ठीक है बन जूगा हो जूगा कनैक्शन मुड़ के जो रैड क्रॉस वाले अफसर ने आख्या पुछया फोन किया भी साहब को दस्या तो कहता डीसी साहब आंदा भी मैं कि खाते च पाव वो जी फीस वा मैं कि खाते च पाव हाँ जी कि वह फीस कि ना पाव मैं हूँ एक जिला जिले का डीसी आ एक शहीद के नाँ पावे शहीद परिवार आ उन्हों का मैं ये काम करना जे इन्नी पावर भी है नहीं तो डीसी का पहला मैं आखता भी मैं इस गल 5-6 महीने हो गए घूमते जो मैं जाना है करोना का चक्कर वा करोना का चक्कर वा अजे नहीं मुड़ के आख्या फैला बड़ी जमा हुई वा वो लें क्लीयर फिर बाद करा मुड़ के गया तो आ चक्कर देता मैं मेरे ख्याल 7-8 गेड़े लाए है गुरदासपुर कोई ध्यान नहीं गा कोई ध्यान नहीं गा करता वो आते होर सिंह मरने होर मरन प मोटरसाइकिल धक्के खान के मरन डिग के होर की अगे अन्ने बोले तो अगे हुए अं दो पीढ़िया ने देश नाल कीता वचन निभाया पर बदले च सरकार ने जो रवैया अपनाया वो सवाल है कि आखिर क्यों उन्हां परिवारां प्रति भी संजीदा नहीं ने सरकारां जो अपनी जान देश लई वारदे ने। फिर मैं एमएलए साहब नूं दस्या मैं साहब इदां करके ना राशन कार्ड बनाए जिहड़े आ मिलदा राशन भी 50 किलो थले वाली जिहड़ी जमीन आ उहनूं राशन कार्ड लागू आ आंदा भी बनाओ मैं साडे पिंड दा सरपंच आंदा भी जे जिहड़ा फौजी उहनूं पेंशन मिलदी है बनाओ नहीं बनाउणा उहदा वो आंदा क्यों नहीं बनाउणा उह फौज अपनी नौकरी करके धक्के खा गया पता नहीं 24-24 घंटे साडे मार्च हुंदा उत्थे लगातार ही सुक्कियां रोटियां पोचां दे विच पा के ना 18-18 घंटे लगातार मार्च मन्नोगे इह गल फौज पहाड़ियां दे राशन बद्धा मगर ते बोरे दे विच अपने पिट्ठुआं दे विच ते नाल ही मनीषन ते नाल ही सब कुछ ते मेरा ख्याल 30-35 किलो भार हुंदा नाले बेहतर पा के 35 किलो भार ला के 18 किलोमीटर किहड़ा माई दा लालवा कर जूगा साह उन्हां पहाड़ियां ते नहीं आउंदा इन्हां ते किते अफसरां नूं उत्थे जिहड़े इत्थे बणे ना एमएलए सारे जिहड़े वगैरा किते खड़िया होवे उत्थे ते फिर इन्हां नूं पता लगे कि उत्थे की पाए ते जा जांदे जा के हौली ना जांदे उत्थे घूम के तुर के जाण ते फिर स्वाद आवे जां अपने बच्चे भर्ती कराउण उत्थे फिर पता लगेगा असली की फिर पता लगे असली की है आते गरीब गरीब मार हो इधरों भी उधरों भी सारे बन्ने रगड़ी जाते थे फौज वा फौज तो कानून की बद कच्चे धागे ना बद्दी है अफसर तो इदा घूमते हैं ना इतने जे अपने MLA वगैरह सारे जड़े आ भी जिदा थाली घूमती है पानी च मारी थाली घूम जाती इदा घूम जाते हैं फौज नहीं इदा घूम सकता कोई उत्थे फौज आडे कसम खाधी जाती है जो ट्रेनिंग हो जाती है कसम खाधी जाती है भी पिछे नहीं मुड़ूंगा गांह ही जाऊँगा पिट ते गोली नहीं खानी छाती च खानी है दुश्मन के नाल सीना तान के लड़ना वा मैनू माण बहुत ज़्यादा वा पर माण मैनू बड़ा वा पर साडा माण जिहड़ा देश ने नहीं रखिया
इसे गलों ही रोन आ भी देश ने मान नहीं रखा अनुमान तो है पर हम की कर सकते हैं हम जोर है नहीं गा। कई सुपने सन गुरचरण सिंह दे अपने मापियां ले अपने ना छोटे छोटे मासूम बच्चियां ले पर सब अधवाटे रह गया नाल ही अधूरे रह गए ने सरकारां ते सियासतदानां दे वादे ते दावे। ना बत्ती दा कनेक्शन मैं ते सीएम साहब को भी होया डीसी साहब को होया डीसी साहब को गया ते डीसी साहब ने कलाता मैनूं सीएम साहब को सीएम साहब ने इन्हू दस्या कि अपने एम एल ए साहब न एम एल ए साहब आंदा भी इतने मेरे को आना मैं मिलना मेरे को आना तो इतने आ जा उ गया इन्होंने गलबात करके तो किदा मिलना चाहिए वो इन्होंने मैनू आंदे एप्लीकेशन लिया दे जे सैना मैडल है जोड़ा मिलया इन वार्ड वूड मिले मुंडे वो लिया दे सारी फाइल बना के दे मैनू मैं खुद जाना उत्थे पटियाले तो मैं आप करा के लिया एम एल ए साहब ने आके हूँ एक गल महीना ही मेरा गल हो गया होना वा जो गया मैं तो कोई जवाब ही नहीं उस चीज़ का किसान ते जवान एक अटुट रिश्ता है जो पंजाब के हज़ारां पिंडां दे विच देखण नूं मिलता है। कई ऐसे घर ने जिन्हां च जवान भी है ते किसान भी। गुरदासपुर दा इह परिवार किसानी परिवार है। महज 2.5 एकड़ जमीन है और मुश्किलां काफ़ी ने। वटां कटदे कटदे सरहद ते जा डटे सन सलविंदर सिंह अज भी मिट्टी नाल मिट्टी हुंदे ने। कदे बंदूक चुकी ते अज कही है बुढ़ापे दे सहारे नू देश तो कुर्बान कीता पर अजे भी खेतां च रोजी रोटी तलाशते ने। 2.5 एकड़ जमीन है जिस नू सिंजन लई पानी दी लोड़ है ते जरूरत पूरी करन लई दरबदर दियां ठोकरां खा रहे ने शहीद दे पिता पर कोई सार लैण वाला नहीं है ना ही जवान दी ते ना ही किसान दी। ना बत्ती दा कनेक्शन मैं ते सीएम साहब को भी होया डीसी साहब को होया डीसी साहब को गया तो डीसी साहब ने कलाता मैनूं सीएम साहब को सीएम साहब ने इन्हू दस्या कि अपने एमएलए साहब न एमएलए साहब आंदा भी इतने मेरे को आना मैं मिलना मेरे को आना तो इतने आ जा उत्थे गया इन्होंने गलबात करके तो किदा मिलना चाहिए वो इन्होंने मैनू आंदे एप्लीकेशन लिया दे जे सैना मैडल है जोड़ा मिलया इन वार्ड वूड मिलया मुंडे वो लिया दे सारी फाइल बना के दे मैनू मैं खुद जाना उत्थे पटियाले तो मैं आप करा के लिया एमएलए साहब ने आख्या हूँ एक गल महीना ही मेरा गल हो गया होना वा जदों का गया मैं तो कोई जवाब ही नहीं उस चीज़ का पानी की बड़ी मुश्किल साढ़े तो वो मुंडे की पहला ही हैगी ही दिल के भी डैडी आरका मोटर लानी है जो इदा हों ना शहीद हों डैडी आरका मोटर लवा देनी है जेडे अद्धा हिस्सा अड लै जाते वो जिन्हों दिन मोटर वा तो साढ़े को पानी का साधन नहीं कोई सूँ की फायदा जो 2-2.5 पै गए 1.5 किला है जोड़ा यो ही उन्होंने कहा भी पहला तो आखता भी मिल जूगा मुड़ के आता सीएम साहब को जाओ जा रिटर्न दे विच कोई चिट्ठी देन उन्हें भी आख्या कोई चिट्ठी लिया मैं नहीं चिट्ठी दी नहीं उन्हें मैंने तुम्हें उदा कलाया तो उन्हें टाम टोला करके चल वो पुछदा मैं जेई नूं कह दिना मैं SDO नूं कह दिना उन्होंने आखता भी अं दे नहीं सकते जे साडे तारां भी लाती तो साडे गल च हथ पैना तुसीं ना हड्डा ला देना तो जवाबदारी तो कोई लैंदा ही नहीं। सरहदां ते खून ते पसीना वहाउण वाला ये परिवार वाकिफ है कि खेतां च मेहनत करन बाद भी मुल नहीं मुड़दा मुश्किलां दे इलावा होर कुछ पल्ले नहीं पैंदा। खेती दे मुश्किल ही आ खेती दे हुण इह आ भी बंदियां दा काम आ गए बंदियां दा काम आ खेती दे मुश्किल बहुत ज्यादा है हुण खेती जिहड़े करदे आ उहनां दे किते पैर वेख्यो इत्थों किद्दां पाटे पए आ सारे तो जिन्हां झोने च रहना हर वेले रात नूं भी जाड़ा साढ़े लागे जिन्हें मेरा झोना लाया उन्हें रात गया एक दिन तो मोटरसाइकिल पानी वेखन गया तो मोटरसाइकिल घलिया रहा रात मोटरसाइकिल घलिया रहा तो रोडी ही कि चूहे की थले जो सैकल घलिया रहा मोटरसाइकिल तो वो स्टैंड जरा डिग पिया मोटरसाइकिल डिग पिया पछाण डिग पिया उदन तो रीढ़ की हड्डी जी हिल गई।
जवानां ते किसानां प्रति बेमुख ते बेरुख होईआं सरकारां नाल कई गिले ने, खेती कानूनां खिलाफ वी करड़ा विरोध है। हुण जाण नूं अहीं वी चल जाईए, पर जाण हुण मेरे सिर ते एड्डी तगड़ी पंड जिहड़ी डिग्गी आ रब ने छुट्टी, मैं घरों एक मिंट वी नहीं निकल सकदा कितें। जानू रिश्तेदार भी जाते, पिंड दे भी जाते, इन्हों ग्राही भी देई दी, सारा काम करी दी, जाओ दे के आओ उन्होंने। तो सरकार किसानों खाण डई आ, किसानों खा खा के हुण किन्ना सौदा महंगा करता, तेल जिहड़ा रिफाइंड वा अद्धो अद्ध का फर्क पाता, पहला 70 का पैकेट ही हुण 150 का, तो 160 रुपये तेल करता सरों का। किसानों के सिरों लै गए, किसानों के सिर च मुड़ के जुत्तियां मार रही सरकार। हल निकलना चाहिए, की हल निकलना चाहिए? यदा हल निकलना चाहिए यो भी रेट घटना, हजे गन्ने का पैसा हाले तक नहीं जट रोन डे जिन्होंने मिलया नहीं। खेती कानून का विरोध कर, साल हो गए। हाँ जी, खेती कानून का विरोध कर रहे जो किसान ने। हाँ जी, थोड़ा लगता भी ठीक है विरोध? बिल्कुल ठीक है। वह तो किसानों ने तो बेचार ने पहला करजाई हुए, उन्होंने तो होर मारन डे भी होर दब के मार दिए थले। किसान ना हो गए तो तुम कितों हो जाओगे गाड़ी, ये आते जमीन ही खो लिए हूँ किसानों को। तो किसान जमीन जींद छड़ देंगे जो सारे मार दे तो फिर छड़न, कोई छूगा जमीन किसी का घर होगा जींदा? हल निकलना चाहिए इस गल, यदा हल निकलना चाहिए, निकलना चाहिए 100% निकलना चाहिए। जय जवान जय किसान के नारे की कसौटी से पूरी तरह नाल खरा उतरिया परिवार। लोड़ है कि सरकारां भी अजिहे परिवारां दी कुर्बानी दी कदर पाउण, इन्हां बजुर्ग मापियां दा दर्द वंडाउण, इन्हां मासूम बच्चियां दा भविख संवारन। यह कहानी नायक गुरचरण सिंह की, किस तरह एक नौजवान फौज भर्ती हुंदा और अपने फर्ज के खातर देश तो जान वार दिंदा है। ABP सांझा का यह सफ़र जारी रहेगा और असी जल्द मिलांगे किसी नवें पिंड तो नवी कहानी के नाल।